तो गाइस हम अभी आ चुके हैं भगैया नेचर पार्क, देख सकते हो यहाँ पे। और उधर देखो, मगर हम लोग जो आए हैं ना, तो आदमी लोग जो है ना बहुत कम आज आया है, नहीं तो काफी यहाँ पे भीड़ देखने के लिए मिलता होगा यहाँ पे। और इधर आओ रे। तो गाइस तो आज है ना आदमी जो है बहुत कम आया है, तो देख सकते हो यहाँ पे ब्रिज जो कि लकड़ी का बना हुआ है, काफी खूबसूरत है। उधर आदमी भी है, देखो ये मेरा 2 फ्रेंड आया हूँ, एक मैं आया हूँ। तो गाइस ये है कुछ फुल व्यू यहाँ का, देख सकते हो। तो गाइस इस वीडियो को हम यही खत्म करते हैं, मिलते हैं दूसरे वीडियो में।